तो आज आम जाना स्नोरिंग हैबिटेट कौन। स्नोरिंग हैबिटेट कौन बा जेटा को आम ओडिया को घुंगुड़ी मारिबा। एक्चुअली घुंगुड़ी जिते जड़े मारे पाखे आम शोई पारुनी। एक्चुअली घुंगुड़ी कहीं मारे आर आउ गोटे ना कौन ना OSA जेटा को आम को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। तो ये गोटे टाइप सीवियर डिजॉर्डर भी हो पारे। एक्चुअली ये हुए कौन कौन कारण पाई। फास्ट कथा हूँ हाई बीपी जो गोटे पर्सन ब्लड प्रेशर हाई रुए तार स्नोरिंग हैबिटेटा आसो। तापर कौन आसवा ना कंज्यूमिंग अल्कोहल जदि सी अल्कोहल कंज्यूम करूँ ताहले भी स्नोरिंग आसो। आउ कौन आसो चेस्ट पेन जदि तार चेस्ट छाती किसी पेन थी ताहले भी स्नोरिंग आसो। जदि रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट रे बा जो आम श्वास नली रे किसी डिजॉर्डर थी ताहले मध्य स्नोरिंग हैबिटेटा आसो। तो यही सब थिला हमको स्नोरिंग बा घुंगुड़ी मारिबार लक्षण। आशा करूँ वीडियोटा भल लगी। थैंक यू।